रायका से बड़ा था, इसीलिए मिठू समझदार भी रायका से ज्यादा था। फिर मिठू रायका से कहता है, मिठू चलो, जब तक मामा नहीं आती है तब तक हम इस बॉल से खेलते हैं। दोनों भाई बहन मिलकर गेंद से खेलने लगते हैं। कुछ ही देर के बाद अरीबा चिड़िया खाना लेकर अपने घर आ जाती है। आ गई मम्मा, आ गई मेरी प्यारी मम्मा, आ गई। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे क्यूट क्यूट से बच्चे, ये देखिए मैं आपके लिए खाना लेकर आई हूँ। मम्मा, आज तो मुझे एप्पल खाने का मन कर रहा था, लेकिन आज फिर आपने बनाना ले आई है। क्या बेटी, आज ये आप खा लो, कल मैं आपके लिए जरूर वो चावल का दाना लाकर दूंगी। मिठू और अरीबा दोनों खाना खाकर सो जाते हैं। अरीबा चिड़िया अपने बच्चों की तरफ बहुत प्यार से देख रही थी। मेरे बच्चे अब बड़े हो रहे हैं, मुझे अपने बच्चों को उड़ान भरने के लिए सिखाना होगा अब। लेकिन ये बारिशें न जाने कब खत्म होगी। फिर रात हो जाती है, फिर सुबह होती है। सुबह होते होते बारिश भी पूरी तरह से खत्म हो गई थी। सारे परिंदे अपने अपने खाने की चीजें तलाश करने के लिए अपने घोंसले से बाहर निकल जाते हैं। अरे इतनी सुबह हो गई, मुझे तो पता ही नहीं चला कि इतनी सुबह हो गई है। आज मैं बहुत लेट हो गई हूँ। बारिश के दिनों में नींद भी बहुत आती है। रायका, मिठू, उठ जाओ मेरे बच्चों, चलो मैं आज आप दोनों को उड़ना सिखाऊंगी। अरीबा चिड़िया अपने घर के बाहर अपने दोनों बच्चे को उड़ने के लिए सिखा रही थी कि तभी चील की आवाज उनके कानों में जोर जोर से गूंजने लगती है। ये तो वो शिकारी चील की आवाज है जो चिड़ियों को पकड़कर खाया करते हैं। रायका और मिठू, आप दोनों जल्दी से अंदर चलो। फिर अरीबा चिड़िया अपने दोनों बच्चों को लेकर अपने घर के अंदर आ जाती है। अरीबा चिड़िया घर आते ही अपने दरवाजे को बंद कर ली थी। शुक्र है मम्मा, हम आज बच गए, वरना आज वो चील तो हमें पकड़ ही लेता। अरीबा चिड़िया चील की आवाज सुनकर बहुत ज्यादा डर जाती है, लेकिन रायका की बात सुनकर जोर जोर से हंसने लगती है। अच्छा बच्चों, आप बहुत मस्तियाँ हो गई। अब मैं जा रही हूँ जंगल आप लोगों के लिए खाने तलाश करके लाने। लेकिन बच्चों, हमेशा एक बात याद रखना, कोई कितने भी दरवाजे पे दस्तक दे, आप दरवाजा नहीं खोलना और न ही बाहर जाना। मम्मा, आप जल्दी आ जाना, मुझे बहुत डर लगता है आपके जाने के बाद। मेरे प्यारे बच्चों, चाहे जितनी भी मुश्किल आ जाए, हमें डरकर उनका सामना और मुकाबला करना है, डरना बिल्कुल भी नहीं है। मैं चाहती हूँ कि आप दोनों भाई बहन बहुत बहादुर और निडर बन जाए। अरीबा चिड़िया अपने घर से खाना तलाश करने के लिए जंगल में निकलती, तभी रास्ते में उसे मिठू तोता मिलता है। मिठू तोता के साथ गोरी कौवी भी बैठी हुई थी। गोरी बहन, ये मिठू तोता क्यों रो रहा है और इसके घर को क्या हुआ है? अरीबा, वो कमबख्त चील ने इसके घर को तोड़कर इनके बच्चों को खा गया है। ये तो बहुत बुरी खबर है, ये सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ। कालू जी, मैं तुम्हें कितने दिनों से कह रही हूँ कि हमारे घर के ये वाले दीवार गिरने वाले हैं और कमजोर ज्यादा हो गए हैं, आप इसे ठीक कर लो, मगर तुम तो मेरी एक भी नहीं सुनते हो। कहीं ऐसा ना हो कि तोते के बाद अब अगला नंबर हमारा ही हो। इधर अरीबा चिड़िया जंगल में अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढ रही थी और उधर वो शिकारी चील अरीबा चिड़िया के दरवाजे पर पहुंच जाती है। चील दरवाजे पर दस्तक देती है। मिठू अपने घर की खिड़की से बाहर देखता है तो उसे अपने दरवाजे पर वो शिकारी चील दिखाई देता है। रायका बहन, बाहर अपने दरवाजे पर चील खड़ी है। मिठू भाई, अब क्या होगा? मुझे तो बहुत डर लग रहा है भाई। वो चील तो हम दोनों को खा जाएगी। रायका बहन, मामा ने क्या कहा था कि डरते नहीं है, मुश्किल वक्त में दिमाग से काम लिया जाता है। चलो हम दोनों भाई बहन मिलकर उस चील को मजा चखाते हैं। चील फिर से दरवाजे पर दस्तक देती है। बच्चों, दरवाजा खोलो, मैं तुम्हारी मामा हूँ, दरवाजा खोलो बच्चों। मिठू अपने किचन से मिर्ची पाउडर लेकर आता है और दरवाजा खोलते ही लाल मिर्ची पाउडर चील की आंखों में फेंक देता है। अरे रे रे, ये क्या डाल दिया मेरी आंखों में? मेरी आंखों में बहुत जलन हो रही है।
ठीक है बच्चों, अभी मैं इस वक्त तो जाता हूँ, लेकिन मैं दोबारा फिर आऊंगा तुम्हें खाने के लिए। चील अपने आँखों को मलती हुई वहाँ से भाग जाती है। उतने में अरीबा चिड़िया भी अपने घर आ जाती है। मेरे बच्चे आप ठीक हो ना? शुक्र है कि आप लोग बहुत अच्छे से हो। मुझे तो बहुत डर लग रहा था कि कहीं वो चील मेरे बच्चों को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। माँ देखो, आज हम दोनों भाई बहन ने मिलकर वो शिकारी चील को सबक सिखा दिया। मेरे बहादुर और होशियार बच्चे। फिर तीनों हंसने लग जाते हैं। अगले दिन सारे परिंदे भोजन की खोज में बाहर नहीं निकलते हैं। सब एक पेड़ के पीछे एक जंगल में ही छुप जाते हैं। जैसे ही चील आती है वैसे सारे परिंदे मिलकर एक साथ चील की बैंड बजाने लगते हैं। छोड़ दो, मुझे जाने दो। अब मैं दोबारा कभी इस जंगल में नहीं आऊंगी। छोड़ दो मुझे छोड़ दो। अब पता चला तुम्हें, गंदी चील, कैसे तुमने मेरे प्यारे और मासूम बच्चे का शिकार किया था। फिर सारे पक्षी मिलकर उस चील को मार देते हैं। तो प्यारे दोस्तों, डर तब तक ही रहता है जब तक आप डरते रहोगे। इसीलिए हिम्मत और समझदारी से काम लिया करें। डरने के बजाय अपने अक्ल का इस्तेमाल करें। रात का वक्त था। अरीबा चिड़िया अपने बच्चों को सुलाने की कोशिश कर रही थी। मम्मा, हमें कोई कहानी सुनाए ना, ऐसे मुझे नींद नहीं आ रही है। हाँ मम्मा, हमें कोई कहानी सुनाइए। बच्चों, अभी तो मेरे ज़हन में ऐसी कोई कहानी नहीं आ रही है जो मैं आपको सुनाऊं। मम्मा, कल मिट्ठू तोता अपनी नानी के घर गया था। मम्मा, क्या हमारी नानी नहीं है? नहीं बेटा, वो मेरे बचपन में ही मुझे छोड़कर चली गई थी। वो मुझसे बहुत प्यार करती थी। मेरी एक छोटी सी बहन भी थी, वो भी मुझसे बहुत प्यार करती थी। मगर उन दोनों को एक गंदे चील ने शिकार कर लिया था। अरीबा चिड़िया ऐसे ही बात करते करते रोने लग जाती है। माँ, मैं भी अपनी बहन राइका से बहुत प्यार करता हूँ। मेरे बच्चों, आप दोनों ऐसे ही हमेशा मिलकर रहना। दोनों भाई बहन में मोहब्बत रखना। मिट्ठू बेटा, भाई बहन की हमेशा हिफाजत करता है। आप भी अपनी बहन की हमेशा हिफाजत करना और उनका ख्याल रखना। उनको कभी कोई परेशानी मुसीबत में अकेले नहीं छोड़ना। वो सब ऐसे ही बातें करते करते सो जाते हैं। फिर सुबह हो जाती है। राइका और मिट्ठू बेटा, जाओ बाहर, आप दोनों बाहर से खेल कर आओ। तब तक मैं आप दोनों के लिए नाश्ता बनाती हूँ। दोनों भाई बहन बाहर जाकर खेलने लगते हैं। कुछ ही देर के बाद अरीबा चिड़िया भी नाश्ता बनाकर अपने घर से बाहर निकलती है। मेरे प्यारे बेटे और बेटी, हमने आप लोगों के लिए खाना और नाश्ता दोनों बना दिया है। अब आप लोग घर में रहें और मैं अपनी बहन से मिलने के लिए दूसरे जंगल में जा रही हूँ। मैं कुछ देर में वापस लौट आऊंगी। मिट्ठू, तुम अपनी बहन का ख्याल रखना। ठीक है मम्मा, आप बेफिक्र होकर जाइए, मैं अपनी बहन का पूरा ख्याल रखूंगा। अरीबा चिड़िया अपनी बहन के घर के लिए निकल जाती है दूसरी जंगल की तरफ। गोरी बहन, अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? मिट्ठू तोता बता रहा था कि तुम बहुत ज्यादा बीमार हो। हाँ अरीबा, अब मैं पहले से बहुत बेहतर हो गई हूँ। थोड़ी सी कमजोरी महसूस होने लगती है कभी कभी। अच्छा बहन, ये कुछ फल आप रख लो। अब मैं चलती हूँ अपने घर के लिए। वहाँ मेरे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया अरीबा, तुम एक बहुत अच्छी चिड़िया हो। गोरी कौवी के घर से अरीबा चिड़िया जब अपने घर के लिए वापस लौट रही थी, तभी रास्ते में उसे एक शिकारी चील मिल जाता है। वो चील पीछे से अरीबा चिड़िया को अपने शिकंजे में दबोच लेता है। कालू कौवा ये सब खड़े होकर देख रहा था, मगर कालू कौवा के पास इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो अरीबा चिड़िया को उस चील से बचाए। फिर कालू कौवा अरीबा चिड़िया के घर जाता है। राइका बेटा, तुम्हारी मम्मा को वो चील ने पकड़ लिया है। अब तुम्हारी मम्मा को वो चील खा जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो चील मेरी मम्मा को नहीं खा सकती। फिर दोनों भाई बहन रोने लगते हैं। फिर गोरी कौवी भी वहाँ पे आ जाती है। कालू, इन बच्चों को क्या हुआ है? ये बच्चे क्यों रो रहे हैं? कालू कौवा सारी बातें गोरी कौवी को बताता है। बच्चों, आप लोग चुप हो जाओ, कुछ नहीं होगा आपकी मम्मा को। कालू जी, अरीबा चिड़िया ने बुरे वक्त में हमारी बहुत मदद की थी, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि अभी मुसीबत के वक्त में हम भी उनकी मदद करें। चलो कालू जी, हम दोनों चलते हैं उस चील के पीछे।
और मिट्ठू तोता को भी अपने साथ ले लेते हैं। फिर कालू कौवा और गोरी कौवी दोनों अड़ीबा चिड़िया के घर से डायरेक्ट मिट्ठू तोता के घर जाते हैं। गोरी कौवी सारी बातें मिट्ठू तोता को बताते हैं। ऐसी बात है तो फिर जल्दी चलो, कहीं ज्यादा देर ना हो जाए और अड़ीबा हमारे हाथ से ना निकल जाए। रास्ते में सभी परिंदे जा रहे थे कि तभी उसे रास्ते में कबूतर मिल जाता है। तुम सबके सब एक साथ इकट्ठे होकर इतनी तेजी और जल्दी में कहाँ जा रहे हो? फिर वो सब सारी बात कबूतर को बताते हैं। चलो मैं भी आपके साथ चलता हूँ। अड़ीबा चिड़िया बहुत अच्छी है, उनके बहुत एहसानात है हम सबके ऊपर। फिर कबूतर भी उनके साथ जाने लगता है। मिट्ठू अपनी बहन रायका को चुप करवा रहा था, लेकिन रायका तो रोए ही जा रही थी। भाई भाई, जैसे हमारे नानी को चील ने खा लिया था, वैसे ही मेरी मम्मा को उस गंदे चील ने अपना शिकार बना लिया है। नहीं रायका मेरी बहन, आप चुप हो जाओ। हमारी मम्मा के साथ ऐसा कुछ नहीं होगा, वो जल्द ही आ जाएगी। वो देखो, वो रही अड़ीबा चिड़िया। हम सब यहाँ तो आ गए हैं, लेकिन हम अड़ीबा चिड़िया को अब कैसे बचाएंगे? मेरे पास एक आइडिया है। हम सब मिलकर जंगल से लकड़ियाँ लाकर उस चील की अच्छे से मरम्मत करेंगे और चील की अच्छी तरह से मरम्मत करके हम अड़ीबा चिड़िया को चील से छुड़ा लेंगे। गोरी, तुम्हारा प्लान तो एकदम बढ़िया है। तो चलो फिर जल्दी करो, कहीं बहुत देर ना हो जाए। फिर सभी दोस्त मिलकर जंगल से लकड़ियाँ लाकर चील के ऊपर हमला कर देते हैं और चील जमीन पर गिर जाती है। और फिर सारे दोस्त मिलकर अड़ीबा चिड़िया को वहाँ से छुड़ा लेते हैं और फिर सारे दोस्त वहाँ से जल्दी जल्दी बाहर की तरफ निकल जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आज आप ना होते तो फिर आज हम तो सारी चील के पेट के अंदर होते। ये बात, तुम तो हमारी बहुत अच्छी दोस्त हो। तुमने हम सबको कितनी मुश्किलों से निकाला है, तो हम सबका भी तो फर्ज बनता था कि तुम मुसीबत में हो तो तुम्हें भी हम उस मुसीबत से बाहर निकालें। अड़ीबा चिड़िया तमाम परिंदों का शुक्रिया अदा करने के बाद फिर अपने घर चली जाती है। मम्मा, मेरी मम्मा आ गई। मम्मा, मैं तो बहुत डर गई थी। मम्मा, गोरी आंटी बहुत अच्छी है। हाँ रायका बेटा, मेरे सभी दोस्त बहुत अच्छे हैं। आज के इस परेशानी से मुझे एक ये सबक मिलता है। बच्चों, आज के इस प्रॉब्लम से आप सबके लिए एक बहुत बड़ा सबक है। वो क्या है मम्मा? बच्चों, अगर हम किसी दूसरे के मुसीबत में काम आए तो फिर वो भी हमारी परेशानियों में साथ देते हैं। इसीलिए हमें बुरे वक्त में हर किसी की मदद करनी चाहिए और सबसे मिलजुल कर रहना चाहिए। मम्मा, हम भी आज से सबके साथ अच्छे से मिलजुल कर रहेंगे।